आज की यह कविता केवल ब्रज भाषा और खड़ी बोली की तुलना नहीं है, बल्कि हिंदी साहित्य के इतिहास में हुए एक बड़े परिवर्तन की साक्षी भी है। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध, विशेषकर 1860 से 1900 के बीच, हिंदी जगत में एक नए साहित्यिक और भाषाई पुनर्जागरण की शुरुआत हुई। सदियों तक ब्रज भाषा हिंदी काव्य और भक्ति साहित्य की प्रमुख भाषा रही थी, लेकिन आधुनिक भारत में ऐसी भाषा की आवश्यकता महसूस होने लगी जो जन सामान्य तक सीधे पहुंच सके। इसी काल में भारतेंदु हरिश्चंद्र और बाद में महावीर प्रसाद द्विवेदी जैसे साहित्यकारों के प्रयासों से खड़ी बोली हिंदी साहित्य, पत्रकारिता और राष्ट्रवादी लेखन की प्रमुख भाषा बननी शुरू हुई। 20वीं शताब्दी के प्रारंभ तक खड़ी बोली आधुनिक हिंदी की मुख्य साहित्यिक भाषा के रूप में स्थापित होने लगी। राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त इस परिवर्तन के प्रमुख समर्थकों में थे। इस कविता में वे पहले ब्रज भाषा की मधुरता, साहित्यिक गौरव और परंपरा को प्रणाम करते हैं और फिर खड़ी बोली का स्वागत करते हुए उसे नए युग, राष्ट्रीय चेतना और स्वतंत्रता आंदोलन की आवाज़ बनने का आह्वान करते हैं। आइए सुनते हैं मैथिली शरण गुप्त की ब्रज भाषा और खड़ी बोली। ब्रज भाषा। ब्रज भाषे हो भूल सकत कभू नहीं तो को, तेरी महिमा और मधुरिमा मोहत मोको। वह वृंदावन नंदगांव गोकुल बरसानो, जहां स्वर्ग को सार अवनी तल पे सरसानो। वे कालिंदी कूल कलित कलरव वा जल को, झलकत जामे श्याम बरन अजहू श्यामल को। वे करीर के कुंज चीर डर झावन वारे, रहे आप बलवीर जहां सुरझावन वारे। वह के की पिक कूक हुक चातक की रटना, सांझ सबेरे नित नई पनघट की घटना। धेनु धरी में मोर मुकुटवारी वह झांकी, घूंघट पट की ओठ चोट सी चितवन बाकी। वह कदम्ब की छाह मेह झर थोरी थोरी, दिए जहां गरबाह सांवरी गोरी जोरी। वह वसंत की ब्यार शरद की सुंदर पूनो, नटनागर को रास रहस वह दिन दिन दूनो। आस गांस सो भरी सांस सी फूकन वारी, हरे बांस की पोर हाय हरी की वह प्यारी। वह गोपिन को प्रेम नेम निर्बाहन वारो, उद्धव को सब ज्ञान गर्भ गिरी ढाहन वारो। ब्रजभाषे ये सबय नाम में निवसे तेरे, भव में आए भाव विभव सब दिवसे तेरे। रस गोरस की धार बही है जाके ऊपर, जन्मी है तू सुकृत सालिनी ऐसी भूपर। माखन मिसरी पाए पली है बड़ भागिन तू, राग भरी है सहज सुरीली सुर रागिन तू। तब तो को सकल प्रदेशन ने अपनायो, को है ऐसो चाही गान तेरो नहीं भायो। तेरो पद विन्यास विदित जनु रतन जड़त है, गली सांकरी माए काकरी पाए गड़त है। तैने केते सरस सलोने ग्रंथ लिखाए, प्रेम भक्ति के हाव भाव सब हमें दिखाए। पै अब हाँ वह समय कभू को बीत गयो है, गोरस को भंडार हमारो रीत गयो है। बजत नाही अब और चैन की बंसी घर घर, भय विषाद सो भरो हियो कापत है थर थर। वह पराग को पुंज मदन ध्वज पट न उड़त है, धुआंधार यह देख कौन को जीव जुड़त है। तन सो मन सो हाय सबय परतंत्र बने हैं, जंत्र मनुज बन गए मनुज जड़ जंत्र बने हैं। ताहू पे निर्वाह नाही दीसत है अब तो, नित निराशा हाय हियो पीसत है अब तो। तेरो कोमल कंठ सहे गो ये सब कैसे, कोयल की कलकूक झार झंझा को जैसे।
रूखी सूखी तो ही रुचेंगी का ये बातें, या अशांति या क्रांतिकाल की घन सी घातें, या जुग के प्रति मौन मात्र है उत्तर तेरो। श्रांत न हो अब बैठ बिछो बिन्यासन मेरो, जो तेरी या बहन खड़ी है तेरे आंगे, दे या को आसीस और का अब हम मांगे। या को पालन भयो या ही जुग में है ताते, याते रहे छिपी ना या की बातें घाते। तैं सिंगारी गई सुख वियंते हैं जैसे, अब याहू को भाग भावती जागे तैसे। देव बिहारी सरिस सुकवि सरसे याहू में, पद्मा करके शब्द चित्र दरसे याहू में। केशव दास समान यहू आचारज पाओ, आरज कुल को भाव भली विधिया में भावै। कबहू रस निधि नाही नीक हूँ खूटे याको, मुँह जैसिन सो पिंड अंत में छूटे याको। खड़ी बोली तो अब आ जा, अरे खड़ी बोली तू आ जा। कड़ी क्यों न हो नहीं बड़ी बोली तू आ जा। कठिन काल में हमें कठिन ही होना होगा, रगड़ रगड़ कर मैल मोह का धोना होगा। यह सोने का जन्म न सोकर खोना होगा, इस मिट्टी का पुनः देखना सोना होगा। फिर अपना संसार सुदीर्घ सलोना होगा, जिसका वह सुरलोक एक लघु कोना होगा। कान खोलकर सुने खड़ी बोली सब तुझको, निखिल निसर्ग निदेश सुनाना है अब तुझको। है सचमुच तू खड़ी आप तो हमें खड़ा कर, व्यापक है तो हमें बढ़ा तू और बड़ा कर। जीवन जड़ जंजाल न तुझसे रहने पावे, अपने मन की बात मनुज कुल कहने पावे। कोई ऐसा सुमन न हो जो खिले न तुझ में, कभी अर्थ की कमी किसी को मिले न तुझ में। तेरा संचित कोश बराबर बढ़ता जावे, कभी दीनता और हीनता फटक न पावे। ईश्वर का उद्देश्य सुना तू हमको सुख से, और हमारी विनय सुने वह तेरे मुख से। कहना सब सुस्पष्ट सरल शब्दों में खुलकर, बनकर रहे सुवर्ण वर्ण कांटे पर तुलकर। और भाव भगवान उन्हें देने वाला है, कवि मनीषी स्वयं जन्म लेने वाला है। बन विभु की संदेश दायिनी बन तू दूती, गद्य पद्य में बोल उठे तेरी ही तूती। है तेरा कर्तव्य कठिन यह भूल न जाना, करना तोड़ मरोड़ न तू निज नियम निभाना। तुझे पत्र रचना न कपोलों पर करनी है, जीवन रण में आज यहाँ तेरी बरनी है। मधुर अधर रस भूल आप आंसू पीना है, लौटा कर वह विगत ज्ञान गौरव जीना है। तुझे कर्म के लिए कर्म में रत रहना है, सत्य धर्म का मर्म निडर होकर कहना है। तेरे चित्रित चारु चित्र में चरित्रता हो, नायक हो मनुजत्व नायिका पवित्रता हो। समझ झोपड़ों को न कभी कम राजभवन से, कृषकों का हित सिद्ध किया कर तन से मन से। सदाचार के गीत गान कर पुण्य पठन कर, होती रहे पुनीत पीढ़ियां चरित गठन कर। वज्रनाद से कर विरोध अत्याचारों का, हृदय हिला दे हटी हेकड़ों हत्यारों का। बने जहां तक मेट विश्व की विकट विषमता, कर समता की वृद्धि बढ़ाकर ममता क्षमता। स्वावलंब के भूरी भाव हम सब में भर दे, रहे न हम परतंत्र हमें बस ऐसा कर दे। त्याग और बलिदान हमारे जीवन धन हो, जगे प्रेम में पगे साहसी संयत मन हो। शुचि स्निग्ध गंभीर गान सुनकर हाँ तेरा, आत्मभाव जग उठे मोह का मिटे अंधेरा। रख तू उच्चादर्श देश के सम्मुख सारे, जिन पर कोई जाति गर्व करे सब कुछ वारे। सच तो यह है कि तू हमें वह अमृत पिला दे, मृतकों को भी एक बार जो यहाँ जिला दे। बन जा वह निर्दोष
घोष वाली घन माला, जिसमें जल हो और साथ ही जलती ज्वाला। विभू की बाहें बढ़ें और वे तुझे निबाहें, चाहें तेरा पद स्पर्श उन्नति की राहें। तुलसी सूर समान सिद्ध कवि तू भी पावे, तेरा सत साहित्य गगन नवरस बरसावे। यह कविता केवल दो भाषाओं का संवाद नहीं, बल्कि दो युगों के बीच का संक्रमण भी है। एक और ब्रज भाषा की मधुर, काव्यमयी और गौरवशाली परंपरा है, दूसरी ओर खड़ी बोली की सरलता, जनसुलभता और राष्ट्र जागरण की पुकार। मैथिली शरण गुप्त ने इस कविता के माध्यम से उस हिंदी पुनर्जागरण की भावना को स्वर दिया, जिसने साहित्य को राज दरबारों और विद्वानों की सीमाओं से निकालकर सामान्य जनता तक पहुंचाने का प्रयास किया। और शायद यही कारण है कि यह कविता आज भी केवल भाषाई इतिहास नहीं, बल्कि